आज सुबह सुबह सूर्य देव भी प्रकट नहीं होते, उससे पहले मैं टिफिन लेकर मंदिर आ जाता हूँ और आगे आके देखता हूँ तो मुझे ये डॉग दिखाई देते हैं जो कि सर्दी लग रही थी। मैं मंदिर आ जाता हूँ और कढ़ाई में दूध लेकर चाय चीनी डाल देता हूँ और कुछ मसाले भी डाल देता हूँ और गैस के ऊपर चढ़ा देता हूँ और 5 मिनट बाद चाय बनकर तैयार हो जाती है और मैं और चाचा जी दोनों पी लेते हैं। और पीछे बचते हैं इतने सारे बर्तन तो ये मेरे को धोना पड़ता है, तो इसलिए मैं धो लेता हूँ। और मैं घर पे बैठा होता तभी मुझे आइडिया आता है कोई ड्राइंग बना ले, तो बना रहा था विराट कोहली का, बन गया किसी और का। और मैं शाम के टाइम जैसे छत के ऊपर जाता हूँ मुझे कुछ ये दिखाई देता, देखता हूँ तो ये बच्चों वाला टॉय है। और मैं शाम के 6 बजे टिफिन पहुंचाने के लिए मंदिर चला जाता हूँ।